जब आपने अभी विज्ञापन दिया है नीलामी का, वहाँ पे आपने ये कहा पेड़ काटे जाए, आपने वहाँ खेजड़ी लिखवाई। आप ये बताओ आपने खेजड़ी लिखी या नहीं लिखी? लिखी हुई है, आप नकल ले सकते आप अभी ये नीलामी रद्द करोगे या कंटिन्यू? कलेक्टर साहब क्या देते हैं? ये मीडिया में जितने भी लोग हैं, मैडम के हिसाब से खेजड़ी राज्य वृक्ष को काटने की परमिशन है। हाँ बिल्कुल, अब तो कलेक्टर साहब ने आदेश दिया है। कितनी खेजड़ी है? विकास के नाम पे पर्यावरण से किसी भी तरीके का कोई भी हम नुकसान नहीं होने देंगे। राजस्थान की जो रीढ़ की हड्डी है खेजड़ी को काटा जा रहा है। आप देख सकते हो चारों तरफ हरी भरी खेजड़ियां खड़ी है। तो सरकार के शरण के अंदर ये कार्य हो रहा है और सरकार इसके ऊपर कुछ नहीं कर रही है।